दोस्तों हमारा ट्रिप चल रहा है टाटा से गुवाहाटी का, जिसके बीच अभी हम लोग हैं सिल्लीगुड़ी बंगाल में। तो आज सुबह सुबह से हमारा प्लानिंग हुआ है चिकन बनाने का। ये देखिए चिकन हमारा रेडी है और प्याज मिर्चा लहसुन सब कुछ काट के हम लोग रख लिए। अब हम लोग को चाहिए एक अच्छा जगह जहां हम लोग खाना बना सके। तो गाड़ी का टॉप गियर लगाते हैं और ढूंढने लगते हैं वो जगह। दोस्तों तो 1 घंटे ड्राइव करने के बाद हम लोग को मिलता है एक पेड़, जिसके छांव तले आज हम लोग बनाएंगे खाना। तो सारा सामान लेके नीचे हम लोग उतर चुके हैं और ये देखिए पापा रेडी है खाना बनाने के लिए। जार इसमें चिकन डालने के लिए, ये देखिए चिकन और ये दोनों एक साथ अब तलेंगे इसको। दोस्तों हमारा खाना बन गया है। अब देखिए हम लोग जा रहे हैं खाने के लिए। टाइम भी काफ़ी हो गया है दोस्तों। अब चले खाने के लिए। देख सकते हैं सलाद वगैरह सब काट के रेडी है।